एक दिन रेलवे ट्रैक पर एक बड़ा कबूतर अपने नन्हे बच्चे के साथ बैठा था। तपती धूप में दोनों को सख्त प्यास लगी थी। बच्चा परेशान था, पर बाप हिम्मत से काम ले रहा था। तभी उसने देखा एक मटका रेलवे ट्रैक के किनारे रखा था, जिससे ठंडा पानी बह रहा था। आम का दरख्त भी साए में था। कबूतर ने अपने बच्चे को कहा, बेटा, अल्लाह की रहमत देखो, जहां मुश्किल होती है वहां रास्ता भी मिल जाता है। दोनों ने पानी पिया और आम के दरख्त की ठंड में आराम किया। बच्चे ने सीखा, मुश्किल वक्त में सब्र करो, रास्ता जरूर मिलता है।